سيدي ولد آدم خير الأنام اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العلي العظيم محترم بزرگوں گزشتہ ملاقاتوں میں انبیاء کرام کی بعثت انبیاء کرام انسانوں کے درمیان اللہ کا پیغام لے کر اللہ کے احکامات سنانے والا کام لے کر تشریف لاتے ہیں. اصولی طور پر انبیاء کرام جو نبی جس زمانے میں تشریف لائے جس علاقے میں جس قوم میں اس علاقے اور اس قوم والوں کو نبی کی بات ماننا ان کی اطاعت کرنا یہ لازمی اور ضروری ہے. چنانچہ خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ ہم رسول بھیجتے ہی اسی لیے ہیں کہ اللہ کے حکم سے ان کی اطاعت کی جائے. پچھلے انبیاء کرام اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے قوموں میں کام کرنے کے لیے بھیجے گئے. ان کا ایک دائرہ تھا ایک علاقہ تھا ایک خطہ تھا. یہ سلسلہ چلتا رہا. آخری زمانے میں یعنی انبیاء کرام کے سلسلے کی آخری کڑی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے سینٹر میں بھیجا گیا. مکہ دنیا کا سینٹر ہے. اس لیے کہ آپ کسی ایک قوم کے نبی نہیں کسی ایک علاقے کے نبی نہیں کسی ایک ملک کے نبی نہیں. اللہ کی پوری کائنات آپ کی مخاطب ہے. پچھلے انبیاء کرام اپنی قوموں سے خطاب کرتے تھے یا قومی یا اخوانی کہتے تھے اے میری قوم میرے بھائیوں. اس لیے کہ ان کا دائرہ اتنا ہی بڑا تھا. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں یا قومی یا اخوانی نہیں ہے یا اہل مکہ یا اہل مدینہ نہیں ہے. یہاں کیا ہے یا ایوہ الناس اے لوگوں. قرآن پاک کے اندر جو احکامات دیے گئے جو تعلیمات دی گئیں وہ سارے انسانوں کے لیے دی گئی. اور اسلام کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اسلامی نظام پوری دنیا کے سارے انسانوں کے لیے ایک ہے. نماز اگر پانچ وقت فرض ہے تو سارے مسلمانوں پر. روزہ مہینے کا فرض ہے سارے مسلمانوں پر. زکات 2.5% سارے لوگوں پر. حج مالداروں پر سارے لوگوں پر. وہاں ایسا نہیں ہے کہ اس علاقے والوں کے لیے یہ اس علاقے والوں کے لیے یہ. اس سے زیادہ اہم بات اسلام خاندانی مذہب نہیں ہے. کوئی خاندان اونچا کوئی خاندان نیچا فلانا خاندان کیسا گیا گزرا ہو لیکن جنتی اور فلانے بیچارے کتنے اچھے ہوں لیکن جہنمی یہ اسلامی اصول نہیں. اسلام ماننے اور نہ ماننے کی بنیادوں پر قائم. اللہ کو ماننے والے نہ ماننے والے. ماننے والے اطاعت گزار نہ ماننے والے نافرمان. حتیٰ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار ابو لہب کون تھا سگا چچا قریبی رشتہ دار بھی اگر ایمان نہیں قبول کریں گے وہ جہنم میں جائیں گے. دور دراز پردیس کا مسافر چل کر آئے گا ایمان قبول کرے گا اطاعت قبول کرے گا جنت کے دروازے اس کے استقبال کے لیے کھلے ہوئے ہیں. اور اس اصول کو آپ نے بیان فرمایا کب
किसी छोटे मजमे में नहीं, उस बड़े मजमे में जिससे बड़ा मजमा उससे पहले कभी नहीं हुआ था। वो कहाँ था मजमा? हज के मौके पर अरफात के मैदान में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज के लिए रवाना हुए मदीना मुनव्वरा से, तो जो लोग वहाँ थे वो साथ हो लिए, मक्के वाले मक्के में आ गए। इसकी इत्तला जहाँ जहाँ तक पहुँची कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज करने जा रहे हैं, दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से लोगों ने सवारियाँ मोड़ी, सब मक्के में जमा हो गए। 100,000 से ज़ायद का मजमा है, अरफात का मैदान है। वहाँ आपने एक तफसीली खुतबा दिया और उस खुतबे के अंदर इस्लाम के दस्तूर का ऐलान फरमाया, इस्लाम किन बुनियादों पर चलेगा, वो आपका खुतबा इस्लामी दस्तूर की अहम बुनियाद है। आपने फरमाया लोगों, खानदान की बुनियाद पर, आबाओ अजदाद की बुनियाद पर, ये तुम्हारे दिमागों के अंदर अकड़ बैठी हुई है कि हमारे अब्बा फलाने, दादा फलाने, इसकी इस्लाम में कोई हैसियत नहीं। इस्लाम कैरेक्टर देखता है, किरदार देखता है। और फरमाया ये जहालत की रस्म है, ये जाहिलाना रस्म है, मैं इस रस्म को अपने पैरों तले रौंदता हूं, इसकी इस्लाम में कोई हैसियत। ला फजल अरबी ला अजमी, किसी अरबी को गैर अरबी पर, खानदान की बुनियाद पर, इलाके की बुनियाद पर कोई फजीलत नहीं, काले गोरों का कोई फर्क नहीं, बिरादराना ऊंच नीच कोई चीज नहीं है। आप अपने खानदान में रिश्ता करते हो, करो। बिरादरियाँ लोगों के पेशे की बुनियाद पर बन गई थी। सारे इंसान आदम अलैहिस्सलाम और दादी हव्वा की औलाद है। अन्नासु बनू आदम व आदमु खुलिक मिन तुराब, सारे इंसान आदम हव्वा की औलाद है। पैदाइशी तौर पर कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई ऊंचा, कोई नीचा नहीं। उसके बाद फरमाया लोगों, इंसानियत का एहतराम करना सीखो। इंसान मोहतरम कोई भी हो। फरमाया जिस तरीके से ये मोहतरम महीना है, ये मोहतरम शहर है, इसी तरह इंसान मोहतरम है। इंसान का खून मोहतरम, इंसान की जान मोहतरम है। जानो माल के तहफ्फुज को इस्लाम ने बुनियादी मकाम दिया। आपको बतलाऊं, आजकल तमाशे होते ही रहते हैं। पिछले दिनों एक डिबेट में बात चल रही थी, इस्लामी हुकूमत में मुसलमानों से दूसरा टैक्स है, दूसरी कौमों से दूसरा टैक्स है, मुसलमानों से उश्र है, गैर मुस्लिमों से खराज है। आम आदमी को समझते ही नहीं कि ये है क्या। वो बात मेरे पास तक पहुंची, मैंने कहा मुसलमानों से ज़कात है, गैर मुस्लिमों से जिजिया है। चलिए आपको ज़कात देने का शौक है, भाई ज़कात तो इबादत है। इस तरीके से नमाज इबादत है, रोज़ा इबादत है, हज इबादत है, कुर्बानी इबादत है, ऐसे ही ज़कात भी इबादत है। तो क्या आप शौक फरमा रहे हैं हमारी इबादत में शामिल होने का? तो कुरान कह रहा है कि ज़कात मुसलमानों पर है, तो आप मुसलमान हैं नहीं है, तो आपका टैक्स क्या होगा? ज़कात तो होगी नहीं, कुछ तो नाम उसका होगा। होगा वो टैक्स जो आपसे लिया जा रहा है वो है कितना, इस पर कभी गौर किया आपने? दुनिया में इससे कम कोई टैक्स हो सकता ही नहीं, बहुत कलील मकदार है वो खराज का। यहां हम लोगों ने जलसा कराया था सीरत पर, जिसमें तमाम मजाहिब के लोग हमने बुलाया था, तो एक गैर मुस्लिम मुकर्रर खड़े होकर कह रहा था कि लोगों, तुम वॉचमैन रखते हो अपने कारखाने के लिए, कंपाउंड के लिए वॉचमैन रखते हो, एक वॉचमैन
कारखाने में एक वॉचमैन, मकान में छोटे बच्चों को स्कूल छोड़ने जाते हो तो एक खाला छोड़ने जाती है, पैसे वाले हर वक्त डरते रहते हैं कि मेरा बच्चा अगवा ना हो जाए, ना जान महफूज ना माल महफूज, इस पर तुम्हारा क्या खर्चा होता है? तुम 15-20 हज़ार पगार दोगे उस वॉचमैन को, 15-20 हज़ार इस वॉचमैन को, छोटे बच्चों को खाला छोड़ने जाएगी 5,000-10,000 वो लेगी, ये तुम जो माहाना 25-30-50 हज़ार खर्च कर रहे हो, तुमसे इस्लामी हुकूमत में माहाना 5,000 भी नहीं लिया जा रहा, और तुम्हारा जान भी महफूज, तुम्हारा माल भी महफूज, दुनिया में इससे कम कोई टैक्स होगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इंसानियत मोहतरम है, इंसानों का खून मोहतरम है। एक बात तो ये क्लियर की मैंने, दूसरी बात मैंने उनसे कही कि आप क्या समझते हैं मुस्लिम हुकूमतों में जो दूसरी कौमें रहती हैं उनका वहां क्या मकाम है? वो रहे, कमाए खाए, उनके जान माल की हिफाजत करना हुकूमत की जिम्मेदारी है, वो अपने मजहब पर अमल करते हैं, करें, किसने मना किया? इंसानियत की तारीख में कोई एक वाकया बतला दो किसी इस्लामी हुकूमत में किसी शख्स से कहा गया हो कि नहीं आपको तो इस्लाम ही कबूल करना होगा वरना आप जाए, कोई वाक्य नहीं। फिर वो लाए कि साहब वो आपके यहां हरम में गए मुस्लिम का दाखिला मना है, तो मैंने कहा तुम्हारा मना है, हमारा ही मना है बगैर एहराम के, एहराम के बगैर हमारी गिनती नहीं है वहां, एक मखसूस खत्ता है, पूरा अरब तो वैसा नहीं है, रियाज तो वैसा नहीं है, दम्माम तो वैसा नहीं है, सऊदी में ऐसा नहीं है, ममलकत का कानून नहीं है, वो उस खत्ते का कानून है, जिस तरीके से हमारी इबादतगाह के अंदर आने के आदाब होंगे, आपकी इबादतगाह के अंदर आने के आदाब होंगे, तो वो खत्ता है जो मोहतरम है, वहां हम भी बगैर एहराम की एंट्री नहीं कर सकते। आज मुसीबत यह है कि मुसलमान अपने इस्लामी अहकाम से वाकिफ नहीं, इसको काम ही नहीं समझा गया। पहले कभी कभी मुबादले कारोबार पड़ती थी, अब रोजमर्रा कारोबार हो गया है। बहरहाल बात आई तो मैंने अर्ज कर दी, अंबियाए किराम इंसानों के दरमियान अल्लाह का पैगाम लेकर आते थे, सारे अंबियाए किराम की तरबियत खुदावंद कुद्दूस की खुसूसी निगरानी में होती है, नबी कौन होगा इसका इंतखाब अल्लाह करते हैं, ये बंदों का काम नहीं, वो फलाने खानदान में होना चाहिए, वो फला बिरादरी में होना चाहिए, और फला महल्ले में होना चाहिए, तुम्हारा काम नहीं। लोगों ने एतराज किया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर, जो एतराजात हुए थे उसमें ये भी था किसी चौधरी खानदान में आना चाहिए था, किसी बड़े जिम्मेदार को नबी होना चाहिए था, मक्के और ताइफ का कोई बड़ा पैसे वाला नबी होना चाहिए था, इस किस्म की बातें आती हैं। कुरान ने उनका सवाल नकल किया, एतराज नकल किया, वकालू लौला नुज़िल हाज़ल कुरआन अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम, मक्के और ताइफ में से किसी बड़े आदमी पर खुदावंद कुद्दूस ने कुरान नाजिल किया होता, नबूवत दी होती। खुदावंद कुद्दूस जवाब दे रहे, बंदो सुनो, कायनात मेरी है, तुमको पैदा मैंने किया, तुमको रोजी मैं दे रहा हूँ, तुम्हारे जिस्म की बॉडी की मशीनरी का मैं मालिक हूँ, आँख की रोशनी का अल्लाह मालिक है, जुबान की कुव्वत गोयाई का अल्लाह मालिक है, हाथ पैर ताकत का अल्लाह मालिक है, तुम उसकी कायनात में रहो, उसके अहकाम पर अमल करो, खुदा को क्या करना क्या नहीं करना, यो करे तो यो हो, यो करो यो होना चाहिए, ये तुम्हारी औकात नहीं है। नहनु कसमना बैनहुम मईशतहुम फिल हयाति दुनिया वकालू लौला नुज़िल हाज़ल कुरआन अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम अहुम यक़सिमून रहमत रब्बिक, परवरदिगार बंदों से कह रहे हैं ये नबूवत तकसीम जो है ये नबूवत रहमत है, क्या तुम तकसीम करोगे हमारी इस रहमत को? आप बांटने बैठेंगे, आपका उसमें क्या है? नबी
कौन होगा वो तो बात की बात है, तुम में से किसको अमीर बनाना, किसको गरीब बनाना, किसको सेहतमंद बनाना, किसको अपाहिज बनाना, किसको लंबा किसको नाटा, किसको काला किसको गोरा, हमने तुम्हारी यहां भी राय नहीं ली, हमको जरूरत नहीं तुम्हारी राय की। نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا فقريا اور ہم نے انسانوں میں مختلف طبقات بنائے، کچھ امیر کچھ غریب کچھ پڑھے لکھے کچھ جاہل، تاکہ کام چلے۔ سارے مالدار ہوں گے تو کام نہیں چلے گا اور سارے غریب ہوں گے تو کام نہیں چلے گا۔ تو انبیاء کرام کا انتخاب پروردگار کرتے ہیں، کس کو نبی بنانا یہ اللہ کا اختیار ہے۔ پھر ان انبیاء کرام کی تربیت فرشتوں کی نگرانی میں کرائی جاتی ہے۔ نبی بچپن سے ہی برائیوں سے دور رہتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ان کو قوم کا نمونہ بن کر سامنے آنا ہے، سیمپل بن کر سامنے آنا ہے۔ نبی کی زندگی بالکل بیداغ ہوتی ہے، اس لیے کسی نبی پر یہ اعتراض نہیں ہوا کہ نبی غیر معتبر ہے، آوارہ ہے، آزاد ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، کسی نبی پر یہ اعتراض کبھی نہیں ہوا۔ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن عام بچوں سے الگ تھا۔ مکے والے بڑی تعجب سے آپ کو دیکھتے تھے، یہ عجیب بچہ ہے، نہ اوباش بچوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، نہ کوئی ایسا کام کرتا ہے جو سماج کے اندر معیوب سمجھا جائے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے یہاں مکے میں ناچ دکھانے والے آتے تھے، پہلے ہوتا تھا، کچھ قومیں ہوتی تھیں تو اپنا ڈمرو بجا کر ناچ کر، کچھ مرد ناچتے، کچھ عورتیں ناچتی، کھیل تماشے ہوتے تھے اس وقت ٹائم پاس۔ تو مکے میں ناچ دکھانے والے آئے تھے، سارے بچے وہاں جا رہے تھے، وہ لوگ آپ کو بھی ساتھ میں لے گئے، آپ نہ کرتے رہے لیکن وہ لوگ دوستی پکڑ لے گئے۔ آپ فرماتے ہیں میں وہاں پہنچا تو مجھ کو نیند لگی، میں نے کہا میں کچھ دیر سولو میں لیٹ گیا، جب تک وہ ناچ گانا کرتے رہے میں سوتا رہا، جب ناچ گانا ختم ہوا تو میری آنکھ کھلی، اللہ نے سلا دیا آپ کو، شریک نہیں ہوئے اس کے اندر۔ بچپن سے لے کر 40 سال کی عمر اس طرح بے داغ آپ نے گزاری ہے کہ انسانیت کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ہو سکتی۔ اللہ کی کائنات میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ حسین و جمیل آپ ہی تھے، انتہائی صحت مند۔ ایک انسان جتنا خوبصورت ہو سکتا ہے اس سے زائد آپ خوبصورت تھے۔ جب آپ کی عمر 25 سال کی ہوئی تو شادی کی بات آئی، کاروبار تو آپ 13 سال کی عمر سے کرنے لگے تھے اور مکے کے کامیاب تاجروں میں آپ ایک تھے۔ مکے کی ایک خاتون تھی بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو پڑھی لکھی تھی، مالدار تھی، شریف خاتون تھی۔ ایک نکاح ہوا، شوہر کا انتقال ہو گیا، اولاد ہوئی، شوہر کا انتقال ہو گیا، کچھ دنوں کے بعد دوبارہ نکاح ہوا، ان سے بھی اولاد ہوئی، شوہر کا انتقال ہو گیا۔ عمر ہو گئی تقریباً 38-39 سال کی۔ عورتیں جب بیوہ ہو جائیں اور بچے ہوں اور گھر میں گنجائش ہو، فراقی ہو، تو وہ سوچتی ہیں بچوں کو مجھ دیکھ کر رہ جاؤں گی، نہ جانے نیا شوہر کیسا ملے، بچوں کے ساتھ کیا سلوک کرے۔ تو عورتیں بچوں کی محبت میں نئے رشتے نہیں کرتی۔ تو بی بی خدیجہ کے پاس سب کچھ تھا، مال بھی تھا، اولاد بھی تھی، طے کر لیا کہ اب رشتہ نہیں کرتا۔ ادھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کرتے تھے۔ مکے کے بعد لوگ اپنا سامان دے کر کے، یعنی ورکنگ پارٹنرشپ، آپ کا پیسہ میری محنت، اس کو اسلام میں کہتے ہیں مضاربت، ورکنگ پارٹنرشپ۔
इस बुनियाद पर लोग माल लेकर जाते थे, कारोबार करते थे। बीवी खदीजा का भी लोग माल लेकर जाते थे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उन्होंने पेशकश की और आप भी उनका माल लेकर के मक्के से शाम गए। बीवी खदीजा ने आपके साथ अपना एक खादिम गुलाम लगा दिया, मैसरा, तुम साथ में रहो। यहाँ से मक्के से शाम गए, यहाँ का माल वहाँ बेचा, फिर वहाँ का माल लाकर मक्के में बेचा। दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा नफ़ा हुआ। जब ये मक्के का काफिला वापस लौट कर मक्के में दाखिल हो रहा था तो बीवी खदीजा कहती है कि मैं अपने कमरे के बाला खाना, कोट माला, हाफ माला होता ना ऊपर, उस पर बैठी हुई देख रही थी कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे मक्के के अंदर और बादल का टुकड़ा आपके ऊपर साया करके चल रहा है। एक तो ये वाकया हुआ। दूसरा वाकया, बीवी खदीजा कहती है कि हम कुछ औरतें कहीं पर जमा थे, एक अजनबी शख्स हमारे बीच में आया और करीब आकर उसने कहा, ए मक्के की खवातीन, आखिरी पैगंबर के आने का वक्त करीब आ गया है, तुम में से कोई अगर उसके निकाह में आ सके तो आ जाना। औरतों ने कहा पागल है, एड़ा है। उन औरतों ने कंकरियां पत्थर फेंक के इसको मारा, भाग यहां से। बीबी खदीजा कहती है मेरे कान खड़े हुए कि ये कोई मजाक नहीं कर रहा है, कोई पागल एड़ा नहीं है। ये बात भी आई और पूरी दुनिया के अंदर आखिरी पैगंबर की बेअसत का वक्त करीब आ गया इसकी चर्चा थी। तारों के निजाम में, दुनिया के हालात में सारे पढ़े लिखे लोग इस बात को तस्करा करते थे कि आखिरी पैगंबर के जाहिर होने का वक्त आ गया। हत्ता कि मदीने के यहूदी आपस में बातें करते थे, जब किसी झगड़ा होता था ना मदीने वालों से, तो वो कहते थे ठीक है अब कुछ दिन और इंतजार कर लो, आखिरी पैगंबर आने वाले हैं और पैगंबर चूंकि हमारे में आते हैं तो आखिरी पैगंबर भी हमारे बीच में आएंगे, तब तुमको हम बतलाएंगे। ये मदीने के यहूदी, मदीने के जो अंसार सहाबा बाद में हुए, उनसे कहा करते थे। ये सारी बातें आहिस्ता आहिस्ता जमा हो गई। वो जो खादिम आपके साथ शाम गया हुआ था उसने आकर के रास्ते के हालात बताए, तो बीबी खदीजा को ऐसा लगा कि हो ना हो यही नौजवान मुस्तकबिल में कोई बड़ी शख्सियत बनने वाला है। तो बीबी खदीजा ने, जो कि अगली शादी का इरादा तर कर चुकी थी, आज खुद निकाह का पैगाम भेजा। आपने अपने चचाओं से मशवरा किया, खास तौर पर आप सरपरस्ती में थे अबू तालिब के, उनसे मशवरा किया, निकाह तय हो। जबकि इस मौके पर जब बीवी खदीजा का पैगाम आया निकाह के लिए, तो मक्के के सरदार, बड़े बड़े मालदार अपनी बेटियों से आपकी शादी करना चाह रहे थे। उस वक्त तो कोई इख्तलाफ भी नहीं था, कोई मुखालफत भी नहीं थी, लेकिन आपने किसी नौजवान और कुंवारी को तरजीह नहीं दी। एक बेवा जो आपसे उम्र में 15 साल बड़ी थी, उनसे निकाह करना पसंद किया। 25 साल की उम्र में आपका निकाह हो गया बीवी खदीजा से। जिंदगी चलती रही। 40 साल की उम्र जब आपकी पहुंची, इस 40 साल उम्र से चंद महीना पहले आप मक्के से निकलकर गार हिरा में चले जाते थे, वहां जाकर इबादत करते थे, रोजे रखते थे, मुराकबे करते थे, अल्लाह की याद में मशगूल रहते थे। गार हिरा मक्के से दूर है, 2-4 दिन के बाद कभी आप लौट कर आ जाते, तोशा वोशा लेके चले जाते, और कभी आपकी अहलिया मोहतरमा बीवी खदीजा जा करके खाने पीने का सामान दे आती। ये जो मुजाहिदे हो रहे हैं, रियाजत हो रही है, इबादत हो रही हैं, ये और बातिन को मजबूत करने वाला काम हो रहा है, जिम्मेदारी पड़ने वाली है, उसकी तैयारी हो रही है। बस इसी बीच में एक दिन आप वहां तन्हा मौजूद थे, जिब्राइल अमीन सामने आकर खड़े हो गए और कहा पढ़ो।
اللہ کا عجیب نظام ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو امی رکھا. آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں, دنیا میں کوئی استاد نہیں ہے آپ. خداوند قدوس نے آپ کے سینے پر علوم کے خزانے منتقل کیے انسانوں کے واسطے کے بغیر. جب جبرائیل امین نے کہا پڑھو تو آپ نے کہا میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. انہوں نے اپنے پروں کے بیچ میں, اپنے بازوؤں کے بیچ میں آپ کو دبایا, پھر چھوڑا, کہا پڑھو, آپ نے پھر وہی جواب دیا, پھر دبایا, پھر کہا پڑھو, پھر وہی جواب دیا, پھر دبایا, پھر کہا پڑھو. اور اس کے بعد سورہ اقرا 30ویں پارے میں وہ سورت ہے, اس کی 5 آیتیں پڑھ کر سنائی. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. یہاں تک پڑھ کے سنا. اب فرشتے سے پہلی ملاقات تھی, قرآن نازل ہوا تھا, اس کا بوجھ تھا, ذمہ داری کا احساس تھا. وہاں سے لوٹ کر اپنے گھر آئے, اپنی اہلیہ محترمہ سے بتلایا آج ایسا ایسا ہوا ہے, میں بہت تھک گیا ہوں, بہت ٹوٹ گیا ہوں, گھبراہٹ محسوس ہو رہی ہے, مجھے لٹا دو, چادر اڑھا دو, زملونی زملونی لقد خشیت علی نفسی. یہ واقعات بہت عام واقعے ہیں لیکن میں آپ کو سنا رہا ہوں پس منظر بتلانے. نبوت مل گئی, 10 سال اور گزر گئے, یعنی 25 سال کی عمر میں بی بی خدیجہ سے نکاح ہوا ہے, 50 سال کی عمر تک آپ کے نکاح میں دوسری کوئی خاتون نہیں ہے. نبوت کے 10ویں سال بی بی خدیجہ کا انتقال ہوا. اسلامی تاریخ میں اس سال کو عام الحزن کہا گیا ہے, اللہ کے نبی کے لیے بہت بڑا غم تھا. اب بی بی خدیجہ کے انتقال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے باہر مغموم بیٹھے ہوئے ہیں. ایک محترمہ ہے خولہ, وہ کہتی ہے میں گزری وہاں سے, دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں غمزدہ. پوچھے رسول اللہ کیا بات ہے؟ فرمایا خدیجہ تھی, بچوں کی نگرانی وہ کرتی, سرپرستی وہ کرتی تھی, میں باہر کا کام دیکھتا تھا, وہ اللہ کو پیاری ہو گئی, اب میں باہر کا کام دیکھوں, گھر کے اندر کا کام دیکھوں, اسی فکرے میں بیٹھا ہوا. تو انہوں نے کہا کہ آپ شادی کر لیجیے. اچھا یہ دور مکے میں مخالفت کا دور ہے, چند مسلمان اسلام میں داخل ہوئے, چند خواتین اسلام میں داخل ہوئی ہیں. تو انہوں نے کہا کسی عمر رسیدہ عورت سے شادی کر لیجیے جو بچوں کی نگرانی کرے. پوچھا وہ کون؟ کہا محترمہ سودا ہے, کلمہ پڑھ چکی ہیں, امید ہے کہ وہ آپ کی خدمت بھی کریں گی, بچوں کی سرپرستی بھی کریں گی. کہا ٹھیک ہے, پیغام دے دو. پیغام دیا گیا, نکاح منظور ہوا, نکاح ہو گیا, بی بی سودا آپ کے گھر میں آ گئے. عمر رسیدہ خاتون ہے, نو عمر نہیں ہے. انہوں نے گھر کا کام کاج دیکھ لیا. یہ محترمہ خولہ کہتی ہے کہ میں نے 2 نام پیش کیے تھے, ایک بی بی سودا کا, ایک سیدنا ابوبکر صدیق کی بیٹی تھی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اس لیے کہ اس وقت یہ بھی مسئلہ تھا کس کے یہاں پیغام دے, بھائی گھر والے مخالفت کریں گے. تو خولہ کہتی ہے کہ میں نے ایک نام پیش کیا بی بی سودا کا, اور دوسرا نام ابو بکر صدیق کی بیٹی حضرت عائشہ کا, کہ آپ کے دوست ہیں, ان کی بیٹی بھی اس لائق ہے. آپ نے کہا دونوں جگہ پیغام دے دو. دونوں جگہ پیغام دے دیا گیا, دونوں سے نکاح ہو گیا. لیکن حضرت سودا سے بدائی ہوئی, وہ گھر میں رہنے لگی, حضرت عائشہ سے بدائی نہیں ہوئی. جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے, یعنی اس کے تقریباً 2 سال کے بعد, 10ویں سال بی بی خدیجہ کا انتقال ہوا, 11ویں سال نکاح ہو رہا ہے, چند مہینوں کے بعد بی بی سودا سے, اور 13ویں سال آپ نے ہجرت کی ہے, مکہ المکرمہ میں 13 سال آپ رہے,
हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा पहुंचने के बाद हजरत आयशा से रुख्सती हुई। फिर कुछ दिनों के बाद आपने और निकाह किए। मैं पहले बता दूं कि आपने जायद निकाह क्यों किए, उम्मत क्या समझती है, लोग क्या समझते हैं, गुस्ताख क्या कह रहे हैं, इस हकीकत को वाजे होना चाहिए। उभरती हुई जवानी में आपने पहला निकाह किससे किया? बीवी खदीजा से, जो आपसे उम्र में 15 साल बड़ी है। कब तक निभाया? जब तक उनका इंतकाल नहीं हो गया। पूरी जवानी आपने एक बीवी पर गुजार दी। 51 साल की उम्र तक तन्हा एक बीवी है। मदीना मुनव्वरा पहुंचने के बाद मक्के वालों को यह भी बर्दाश्त नहीं था कि मुसलमान जाकर मदीने में सुकून से रहे। छेड़छाड़, जानवर लूट छीन लेना, सामान लूट लेना, तमाशेबाजियां उनकी चालू थी और मक्के में बैठकर मदीने पर हमले की प्लानिंग वो कर रहे थे, जिसकी बुनियाद पर जंगे बदर, गज़वे बदर रुकू में आया। यानी मदीना मुनव्वरा पहुंचने के 2 साल जंगे बदर, 3 साल जंगे ओहद, 5 साल जंगे खंदक। मुसलसल टेंशन का माहौल है। जंगे खंदक के बाद 6 साल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि मैं अपने चहीते सहाबा को लेकर उमरा कर रहा हूं। उस वक्त तक हज फर्ज नहीं हुआ था। नबी का ख्वाब भी कायम-मकाम वही के होता है। तो अपने सहाबा को लेकर आप मदीने से एहराम बांधकर, कुर्बानी के जानवर लेकर मक्कतुल मुकर्रमा आ रहे हैं। मक्के वालों को ये बात पसंद न आई। ऐसा कैसे होगा? हमारा उनका कोई मुआहदा नहीं है, हमारे जंग के हालात हैं, हमारा उनका झगड़ा है, हम दाखिल नहीं होने देंगे मक्के में। उनको लाख समझाया गया, भाई उमरा करने आ रहे हैं, खाने काबा अल्लाह का घर सबका है, एहराम पहने हुए हैं, कुर्बानी के जानवर साथ में लिए हुए हैं, इसको जंग कहते हैं? नहीं माने तो नहीं माने। बड़ी लंबी चौड़ी बहसों बहसे के बाद एक मुसालहत नामा मुरतब हुआ, जिसको सुलह हुदैबिया कहते हैं। ये कब हुआ है? 6 साल। इस सुलह नामे में बजाहिर तो अल्लाह के नबी को पीछे हटना पड़ रहा है, दबकर सुलह करनी पड़ रही है, लेकिन आपने बर्दाश्त किया उसको। सुलह हो गई। वो सुलह नामा 10 साल के लिए था। 10 साल तक जंग बंद। मदीना मुनव्वरा एक बिलाद, मक्कतुल मुकर्रमा एक बिलाद। जो लोग मदीने वालों के साथ जुड़ जाएंगे उनको भी अमन, जो मक्के वालों के साथ जुड़ जाएंगे उनको भी अमन। ना ये उन पर हमला करेंगे ना वो उन पर हमला करेंगे। एक दूसरे के हलीफ कबाइल का भी एहतराम होगा, वगैरह वगैरह। अब आप सुन लीजिए, हिंदुस्तान के मुसलमान इस बात को जरा कान खोलकर सुन लीजिए। जंग बंदी में नुकसान किसका हुआ, फायदा किसका हुआ? मक्के वालों के पास कोई पैगाम था, कोई किताब, कोई नबी, कोई थ्योरी, कोई फलसफा था? अलावा झगड़ा करने कुछ था उनके पास? कुछ नहीं था। झगड़ा हो गया, बस बैठ गए अपने घरों में। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नबी हैं, आपके पास कुरान है, आपके पास इस्लामी निजाम है। अब चूंकि जंग बंद हो गई तो अब सहाबा के काफिलों का जाना आना आसान हुआ। आपने वफूद रवाना किए, काफिले रवाना किए, बादशाहों के नाम खतूत लिखे, कौमों के नाम खतूत लिखे और दुनिया चल चल कर मदीना मुनव्वरा आई। बड़ी मिकदार में लोग आए, ठहरे मस्जिद नबवी के अंदर, खेमे लगे हुए थे। वो काफिला आया, वो काफिला आया, वो काफिला आया। आप आने वालों से मोहब्बत से बातें करते थे। वो लोग रहते 1 दिन 2 दिन 4 दिन, कुछ आए और गए, नहीं माना और कुछ ने माना। जिन्होंने माना अपनी कौम में लौट कर गए, वहां पैगाम दिया उन्होंने। आपसे कारी मांगा, हाफिज मांगा, आलिम मांगा, हमको मुअल्लिम दीजिए, हमारे इलाके में काम होगा। 2 साल इस हाल में गुजरे। मदीना मुनव्वरा आने के 6 साल से लेकर 8वें साल तक, इस 2 साल मुद्दत में अल्लाह के नबी और सहाबा इतने मजबूत हो गए, इतने मजबूत हो गए। अब कंडीशन देखिए आप,
جنگ بدر، جنگ احد، جنگ خندق، تینوں جنگوں میں مکے والے چل کر مدینے آتے تھے حملہ کرنے کے لیے. اب کیا ہوا؟ اب آٹھویں سال مکے والوں سے چوک ہو گئی. وہ چوک کیا ہوئی؟ ایک ایسا قبیلہ جو اللہ کے نبی کا حلیف تھا، آپ کے معاہدے میں تھا، اس پر اس قبیلے نے حملہ کیا جو مکے والوں کا حلیف تھا، جبکہ معاہدے میں لکھا ہوا ہے کہ حلیف قبیلوں پر بھی حملہ نہیں ہوگا. اور مکے والوں نے اس قبیلے کو ہتھیار سپلائی کیا، ہتھیار سے مدد کی. اس قبیلے نے آ کر اللہ کے نبی شکایت کی، ہم تو آپ کے حلیف ہیں، ہم پر فلاں قبیلے نے حملہ کر دیا، اور مکے والوں نے ان کو ہتھیاروں سے سپورٹ کیا. اس کا مطلب معاہدہ گیا ٹوٹ. آپ نے کہلا دیا مکے والوں کے پاس، بھائی تم نے معاہدہ توڑ دیا، اب تم جاننا. اس کے بعد مکے والے چل کر آئے، نہیں معاہدہ ریپیئر کر دیجئے، رینیول کر دیجئے وغیرہ وغیرہ، کچھ نہیں. تم نے توڑ دیا، تم جاؤ تمہارا کام جانے. اس لیے کہ اب پس منظر بدل چکا ہے. اب تک مدینے والے مکے والے چل کر مدینے پہ آ رہے تھے، اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کا لشکر لے کر مدینہ منورہ سے مکہ المکرمہ آ رہے ہیں. مکے کی آبادی کتنی بڑی تھی؟ لڑنے کے لائق جو آبادی تھی مرد حضرات وہ 3,000 تھے. وہ تعداد جو جنگ احد میں ہے، یہ مکے کی اصل تعداد ہے. جنگ بدر میں پورا مکہ نہیں آیا تھا، وہ ابو جہل پاگل تھا، دن دنا کے آ گیا تھا. جنگ خندق میں تنہا مکے والے نہیں تھے، پورا علاقہ تھا. اسی بنیاد پر اس کو غزوہ احزاب کہتے ہیں، متحدہ فوجوں کا حملہ، اتحادی فوجوں کی یلغار، اس کا نام تھا غزوہ احزاب. اصل مکے کی آبادی 3,000، ادھر کا لشکر 10,000. کہاں ٹکنے والے تھے وہ؟ بہرحال اسلامی فوج مکے میں داخل ہوئی. آپ نے اعلان کر دیا، جو دروازہ بند کر کے گھر میں بیٹھ جائے اس کا دروازہ توڑنا مت، جو خانہ کعبہ کے اندر چلا جائے اس کو وہاں سے نکالنا مت. اور چند لوگوں کا نام لے کے بتلایا، فلاں کے مکان کے اندر کوئی گیا تو اس کو امن، فلانے کے دروازے میں، فلانے کے کمپاؤنڈ میں کوئی گیا تو اس کو امن. عمومی امن کا اعلان ہو گیا، جو سامنے تم پر حملہ کرے اس پر ہی تلوار اٹھانا. چند افراد کے ماسبا کوئی سامنے آیا نہیں، مکہ فتح ہو گیا. صلح حدیبیہ کے بعد جس تیزی کے ساتھ اسلام پھیلایا، اور فتح مکہ کے بعد تو جوگ لوگ اسلام میں آ رہے ہیں. یہ حالات جو ہے اسلام کی تیزی کے ساتھ پھیلنے کا دور جو ہے، اس وقت ایک ضرورت سامنے آئی. کیا ضرورت؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کے بھی نبی ہیں، عورتوں کے بھی نبی ہیں. آپ کی مجلس میں عام طور پر مرد ہوا کرتے تھے، پردے کی آڑ میں عورتیں ہوتی تھیں. اس لیے اس زمانے میں عورتیں مسجد میں آتی تھیں، صحابہ پہلے آ کر بیٹھ جاتے تھے، پیچھے عورتیں کھڑی ہوتی تھیں. آج کی طرح 3 صف اور 4 صف مضبوط نہیں ہوا کرتے تھے، سارے صحابہ ہوتے تھے، تکبیر ہوتی تھی، سلام کرنے کے بعد عورتیں نکل جاتی تھیں، مرد بعد میں نکلتے تھے. اتنی رعایتوں کے ساتھ عورتیں مسجد میں آتی تھیں. کیوں؟ تعلیم مقصد تھا. اب دنیا سے قافلے آ رہے ہیں، علاقوں سے قافلے آ رہے ہیں، مرد بھی آ رہے ہیں، عورتیں بھی آ رہی ہیں دین سیکھنے کے لیے. مرد آ کر مسجد نبوی ٹھہر گئے، صحابہ کی ٹولیاں بنا دی گئی، تم ان کو سکھاؤ، تم ان کو سکھاؤ، تم ان کو سکھاؤ. عورتوں کیا کریں؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی پڑھی لکھی عورتوں سے نکاح کیے، الگ الگ قبیلوں کی عورتوں سے، ادھر کی وہ ادھر کی وہ ادھر کی. بعضی وہ قبائل جن سے جنگ ہوئی، سردار مارا گیا، بیٹی گرفتار ہوئی، آپ نے اس سے نکاح کر لیا تاکہ وہاں کی مخالفت کم ہو. عجیب عجیب پس منظر ہے الگ الگ بیویوں شادی کرنے کا. یہ میں آپ کو اختصار سے بتلا رہا ہوں. جب عورتیں آتی، تم کس علاقے سے آئی ہو بھائی؟ فلاں علاقے سے، فلاں گھر میں چلی جاؤ. تم کس علاقے سے؟ تم فلاں گھر چلی جاؤ، تم فلاں گھر. وہ خواتین آپ کی ازواج مطہرات
आने वाली औरतों को दीन पहुंचाने का जरिया थी, यानी अजवाज मुतहरात पैगंबर इस्लाम और उम्मत की मस्तूरात के बीच में वास्ते का काम करती थी। इसलिए आपने अलग अलग कबीलों में खानदानों में निकाह किए थे। मैं इस बात को फिर दोहरा दूं, पहला निकाह 25 साल की उम्र में हुआ है बीबी खदीजा से, 51 साल की उम्र तक तन्हा वही है, दूसरी कोई बीबी नहीं है। 52 साल की उम्र में हजरत सौदा निकाह में आई है और 54-55 साल की उम्र में आयशा निकाह में रुखसती उनकी हुई है। और जंगे खंदक के बाद सुलह हुदैबिया है, सुलह हुदैबिया के बाद इस्लाम फैलना शुरू हुआ है। अब जरूरत पड़ी है बड़ी मकदार में औरतों को निकाह में लेने की, और वो सब की सब बेवा और मुतल्लका है, कोई कुंवारी नहीं है। आज तो मैं इख्तसार से बतला रहा हूं, जरूरत पड़ेगी तो एक एक का नाम लेकर बतलाऊंगा किससे क्यों शादी हुई, घर के हालात क्या थे। हर शख्स जानता है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो वक्त भी जौ की रोटी पेट भर के नहीं खाई, मुसलसल दो वक्त आपने पेट भर के खाना नहीं खाया, जो बचा खैरात कर दी, महीनों महीनों आपके घर में चूल्हा नहीं जला। और जब फतूहात कसरत से होने लगी, दिरहमों दीनार बटने लगे, तब आपकी बीवियों ने कहा था कि तंगी का दौर तो हमने निभा लिया, अब तो खुशहाली का दौर है, अब तो घर के अंदर फरावानी होनी चाहिए, मेहमानों की हम ज़ियाफ़त कर सके। उस वक्त कुरान की वो आयतें नाजिल हुई हैं, या अय्युह नबी जो कुल अज़वाज इन कुंतुन्ना तुरिदुल हयात दुनिया व ज़ीनतहा, ऐ पैगंबर की बीवियों अगर दुनिया का माल दौलत चाहिए एक बार ले लो, पैगंबर का साथ छोड़ दो, पैगंबर के साथ रहना है तो तंगी के साथ गुजारा करना होगा। जिस पर सारी बीवियों ने कहा हम तंगी के साथ गुजारा करेंगे, हम पैगंबर का साथ नहीं छोड़ेंगे। जिसका दिन उम्मत की फिक्र में, उम्मत के गम में, और जिसकी रात मुसल्ले पर रोते हुए गुजरती हो, उसके ताल्लुक से कोई गुस्ताख ये कहे कि नबी पैगंबर ऐश परस्त थे, दुनिया में इससे बड़ा कोई झूठ होगा। लेकिन हम गैरों का शिकवा बाद में करेंगे, पहले अपनों से हम शिकवा कर लें, हमने पैगंबर के हालात पढ़े। एक बात हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में कही जाती है, मैं आपको बतला दूं, पैगंबर इस्लाम के बाद रिश्ते ऐसे हुए हैं कि अल्लाह ने कहा है करो। जिस तरीके से आपकी फूफीजाद बहन थी हजरत जैनब, उनका निकाह आपने अपने आजाद करदा गुलाम जैद इब्न हारिसा से करा दिया था। ये मक्के की मुअज्जज़ घराने की कुंवारी खातून और वो बेचारे परदेसी मुसाफिर, निकाह तो हो गया लेकिन मिजाजों में मेल नहीं खाता था। बातों बातों में हजरत जैनब कह दिया करती तुम तो परदेसी मुसाफिर थे, अल्लाह के नबी ने कह दिया तुम, हमने निकाह कर लिया, वरना मुझको फला का रिश्ता था, फला का रिश्ता था, फला का रिश्ता था। बिल आखिर इख्तलाफात बढ़े और तलाक हो गई। पहली बात तो ये कि अल्लाह के नबी के कहने पर घर वालों ने लड़की दे दी थी, उस पर भी तलाक हो गई। आपको बड़ा अफसोस था। खुदाबंद कुद्दूस ने आसमान पर हजरत जैनब का निकाह कराया आपसे और आपको इत्तला कर दी, फलम्मा कज़ा ज़ैदुन मिन्हा वतरन ज़व्वजना कहा, ये निकाह आसमान पे हुआ, किसने किया, अल्लाह ने किया। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कौन है, सैयदना अबू बकर सिद्दीक की बेटी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक का घराना तालीम याफ्ता तरबियत याफ्ता घराना है। हज़रत आयशा इंतहाई पढ़ी लिखी बहुत ज़हीन थी, खुदावंद कुद्दूस ने हुक्म दिया कि तालीम के फरोग के लिए आयशा को निकाह में लो। पैगंबर इस्लाम की तमाम बीवियों में सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी है आयशा है। जब आप किताबें पढ़ देंगे, मुहद्दिसीन ने सहाबा के ग्रेड तय किए, एक नंबर का ग्रेड वो सहाबा जो पैगंबर के मिजाज शनास है, जो कुरानी उलूम के माहिर हैं,
उनको मुहद्दिसीन लकब देते हैं साहिबे फिक्ह फतावा, उसमें किसका नाम आता है? खुलफाए राशिदीन का, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली मुर्तजा, अब्दुल्लाह इब्ने उमर, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, ये वो ग्रेड है साहबा का। एक ग्रेड मुहद्दिसीन ने आयशा को वहां रखा है। हजरत आयशा की गिनती उनके साथ होती है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद अगर किसी मसले में सहाबा को उलझन होती थी तो फरमाते चलो हजरत आयशा के पास, वहां इस मसले का हल मिलेगा। हजरत आयशा पर्दे के पीछे बैठकर दर्द देती थी और सहाबा आपसे दर्द लेते थे। 300 से ज्यादा सहाबा किराम आपके शागिर्द हैं, इनको निकाह में लेने के लिए खुदाबंद कुद्दूस ने हुक्म दिया तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको निकाह में लिया। सूरह नूर में 18वें पारे में जहां पर हजरत आयशा पर जिना की तोहमत लगाई मुनाफिकीन ने और खुदाबंद कुद्दूस ने उसका जवाब दिया। तारीख इंसानियत में कोई वाकया ऐसा नहीं है कि किसी इंसान पर इंसानों ने इल्जाम लगाया हो और अर्श आजम से उसका जवाब नाजिल हो, कोई वाकया नहीं। ये शर्फ सिर्फ सिर्फ हज़रत आयशा को हासिल। वहां पर एक जुमला है, वलौला इस्समितुमूहु कुल्तुम मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहाज़ा सुभानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। ऐ अल्लाह आपकी ज़ात बेदाग है, बेआइब है, इल्जाम झूठा है, मुसलमानों तुमने क्यों नहीं की ये बात? तुमको कहना चाहिए कि आयशा पर इल्जाम गलत है। वहां सवाल पैदा होता है कि इल्जाम लगा बीवी आयशा पर और हम तकदीस बयान कर रहे हैं खुदा की, सुभाना कहा था परवरदिगार आपकी जात बेदाग है, बेआइब है, इन दोनों में क्या जोड़ है? बहुत बारीक जोड़ है उसके अंदर। क्या है? खुदाबंदे कुद्दूस ने कहकर अपने पैगंबर से कहकर जिस खातून से निकाह कराया, नाऊज बिल्ला अगर वो खातून आइंदा जानिया होने वाली थी, बदचलन होने वाली थी, तो अल्लाह अल्लाहुल गुयूब बचेगा। अल्लाह के अल्लाहुल गुयूब पर हर्फ आ रहा है, अल्लाह आप अल्लाहुल गुयूब हैं, आपका फैसला गलत नहीं हो सकता, मुनाफिकीन झूठे हो सकते हैं, आयशा जानिया नहीं हो सकती। ये कुरान का वलौला इस्समितुमूहु कुल्तुम मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहाज़ा सुभानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम यअज़ुकुमुल्लाहु अन तऊदू लिमिस्लि अबदन। आइंदा इस हरकत मत करना। इस बुनियाद पर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको निकाह में लिया। अब एक बात जो तारीखी हवालों की बुनियाद पर चलती रहती, उम्र बहुत कम थी, 9 साल की उम्र में विदाई हुई थी, ये है वो हंगामे की बुनियाद। अव्वलन तो अहले अरब में 9 साल में बच्चियां सियानी होती थी। हमने किताबों के अंदर पढ़ा है कोर्स में, एक औरत कम से कम कितनी उम्र में मां बन सकती है, एक मर्द कम से कम कितनी उम्र में बाप बन सकता है, एक औरत कम से कम कितनी उम्र में नानी बन सकती है और एक मर्द कम से कम कितनी उम्र में दादा बन सकता है। ये सवाल आता है हमारे कोर्स में, औरत 9 साल में इस लायक हो सकती है तो उसको हमल ठहरे, और हमल की पैदाइश की कम से कम मुद्दत 6 महीने है, 6 महीने बच्चा हो सकता है, 9.5 साल की बच्ची माँ हो सकती है और 19 साल की खातून नानी हो सकती है, और 12.5 साल में बच्चा बाप बन सकता है और 25 साल में दादा बन सकता है। ये किताबों के अंदर मसला मौजूद है, और दुनिया के बाज इलाकों में 9 साल की बच्चियां बालिग होती है और 10 साल होते होते माएँ बन जाती हैं। हमारे हिंदुस्तान में तारीख भरी पड़ी हुई है। यहाँ पर तकाबुल मकसद नहीं है, वरना आप पढ़ लीजिएगा आजकल मजामीन आ रहे हैं कि खुद राम जी की शादी इस खातून से हुई थी, उसकी उम्र भी वही थी। हमको तकाबुल किसने नहीं करना है? ये बात जो कही जाती है कि उम्र 9 साल थी, ये बात कमजोर है, इस बात में वजन नहीं है। क्यों नहीं है वो आप सुन लीजिए। तारीख की तमाम किताबें कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत से पहले सैयदना अबू बकर सिद्दीक के सारे बच्चे बच्ची पैदा हो चुके थे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत के बाद अबू बकर सिद्दीक को कोई औलाद नहीं हुई है, सारे बच्चे बच्चियां पहले हैं। ऐसा भी सुनिए ना,
हताशा उसी में है ना भाई। जब नबुवत से पहले पैदा हो चुकी है तो मदीना मुनव्वरा पहुंचने के 3 साल के बाद क्या उम्र होगी? 13 साल। ये अभी मक्के का 13 साल है आपके नबुवत दौर का, और मदीना मुनव्वरा पहुंचने के 3रे साल, तो 13 और 3 इतनी वाजह सी बात है। जंग ओहद में खवातीन जख्मियों को पानी पिला रही हैं, हज़रत आयशा भी उसमें है, हज़रत आयशा जंग ओहद में जख्मियों को पानी पिला रही है। और मुहद्दिसीन साफ लिख रहे हैं कि अल्लाह के नबी ने ऐलान किया था 15 साल से कम उम्र का कोई बच्चा जंग में शरीक नहीं होगा। बाद सहाबा कहते हैं कि हमको शौक था, हम गए छटनी करके वापस कर दिए गए, 15 साल से कम उम्र कोई शरीक नहीं होगा। है तो ऐसे जंग ओहद पानी पिला रही है, और जंग ओहद 2 साल हुआ है, तो उस वक्त उनकी उम्र 15 के ऊपर थी कि नहीं थी? तो 9 कहां से हो गई? सैकड़ों हवाले मिल सकते हैं, सिर्फ इतनी बुनियाद के साथ बाद लोग कहते हैं उम्र 9 साल थी, ये बुनियाद हो गई नौज़ बिल्ला। कौन सी कबाहत है इसके अंदर? तुम पैगंबर की किरदार कुछ इस बुनियाद पर करोगे नऊज बिल्ला? हम इंसानियत की तारीख को चैलेंज करते हैं, कोई एक हर्फ बतला दो, एक नुक्ता बतला दो, कोई ऐब बतला दो। जब मक्के वालों का काफिला हबशा पहुंचा, बहुत मशहूर वाकया है, जब मक्के में मजालिम बढ़े तो अल्लाह के नबी ने सहाबा से कहा कहीं और निकल जाओ भाई, यहां बहुत तंगी है। तो सहाबा का पहला काफिला हबशा गया था, हबशा का बादशाह ईसाई था, नज्जाशी बादशाह, पीछे पीछे मक्के वाले पहुंच गए। हमारे कुछ सरफिले नौजवान भाग के आ गए हैं, उनको पलटा दीजिए। तो बादशाह ने पूछा कि जो साहब दावा नबूवत कर रहे हैं, 40 साल की उम्र से पहले कोई एक वाकया बतला दो, कभी झूठ बोले हो, धोखा दिया हो, किसी का माल छीना हो, कोई एक ऐब बतला दो, दावाए नबूवत से पहले कोई एक ऐब बतला दो। किससे कहा? दुश्मनान इस्लाम मक्के वालों से। ये काफी देर सोचते रहे, बतलाने को कुछ नहीं मिला। क्या कहा? कि नहीं, ऐसी कोई बात तो नहीं। उनका हमारा एक मामले में मुआहदा है, पता नहीं पूरा करते हैं कि नहीं करते, ये उनको ऐब दिखा। मक्के के मुखालिफी, मदीने के मुनाफिकी, अगर नऊज़ बिल्ला हज़रत आयशा इतनी कम उम्र थी, वो खामोश बैठते? दुनिया में जिन लोगों ने इस्लाम पर तीरे बरसाई हैं, इल्जामात लगाए हैं कि आज पेट में दर्द हो रहा है लोगों के, ऊपर तो कोई नहीं बोलने वाला इस बात को। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गंदगी उछालना है और तो कुछ मिला नहीं। आपको मैंने वाकया सुनाया होगा, मैं गोश्त की दुकान में खड़ा हुआ था, एक बच्चे ने मुझसे आकर पूछा था कि सर हम लोग कॉलेज के अंदर पढ़ते हैं, वहां ये सुनने को मिलता है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 निकाह किए थे, एक साथ 9 थी, बीवी खदीजा की जिंदगी में दूसरा कोई निकाह किया नहीं, और बीवी खदीजा के इंतकाल के बाद अभी और निकाह हो रहे थे, बीवी जैनब का इंतकाल हो गया। आप जिस वक्त दुनिया से गए हैं तो 9 बीवियां आपकी मौजूद थी, इसलिए हमारे बुजुर्गों ने बहुत सी इमारतें 9 खंभों वाली बनाई। दारुल उलूम देवबंद 9 दरह की इमारत है, वो अल्लाह के नबी की 9 बीवियों की यादगार के तौर पर बनाई गई थी। हमारे अकाबिर ने इसकी रियायत की है। तो उसने मुझसे पूछा, आम मुसलमान 4 कर सकता है, उन्होंने 11 क्यों की? मैं समझ लिया कि इसके दिमाग में गंदगी डाली जा रही। मैंने उससे कहा बेटा तफसीली गुफ्तगू तो बाद में होगी, एक बात तुम लेकर जाओ, तुमको ये पता है पहला निकाह किस उम्र में हुआ था? कहा नहीं। मैंने कहा पहला निकाह 25 साल की उम्र में हुआ था। किस नौजवान का निकाह हो रहा है? उस वक्त रूए जमीन पर उससे खूबसूरत कोई नौजवान नहीं है, और आप तो कारोबार करने लगे थे, खुशहाल थे, और दुनिया का मुअज्जज तरीन घराना है कुरैश का घराना, खाने काबा के मुतवल्ली थे वो लोग, दुनिया उनका एहतराम करती थी। ऐसे नौजवान को रिश्ता ना मिलता? दसियों सरदार मक्के के इंतजार में थे,
और कितना मशहूर वाकया है वो मुगीरा इब्न उतबा का, कि उसने आकर कहा कि बेटे तुमने क्या तमाचा मचा रखा है, अगर किसी खूबसूरत बच्ची से शादी करना हो तुम इशारा करो, हम बच्ची विदा करके तुम्हारे हवाले कर देंगे, मालो दौलत चाहिए पैसा जमा करके तुम्हारे हवाले कर देंगे, ओहदा शोहरत चाहिए हम सब भी तो तुमको सरदार मान लेते हैं, ये तहरीक रोक दो। वो तो सामने से पेशकश कर रहे थे। तो बेटा उन्होंने 25 साल की उम्र में पहला निकाह किया, किस्सा किससे, बेवा से, और कब तक निभाया, 51 साल की उम्र तक, जब तक वो जिंदा रही, दूसरा कोई निकाह ही नहीं किया, और दूसरा तो किससे किया, बीवी सौदा से जो बड़ी उम्र की थी। हजरत आयशा से क्यों किया, अल्लाह का हुक्म था, बाकी खवातीन से क्यों किया, अलग अलग कबाइल में आप तेजी के साथ इस्लाम फैलाना चाह रहे थे। ये खवातीन, ये उम्मातुल मोमिनीन, उम्मत की मस्तूरात और पैगंबर के बीच में वास्ते का काम करती थी। घरों में बिस्तर नहीं थे, चूल्हे जलते नहीं थे, खजूर और पानी पे गुजारा होता था। दुनिया से इस हाल में गए कि चिराग में तेल नहीं है, जिरा गिरवी रखी हुई है, ऐसे आलमीन के बारे में कोई गुस्ताखी करे ठीक है, खुदा की हाथ देर है, आसमान से आग बरसे, जमीन फट जाए, इंसान धस जाए, किसके बारे में कह रहे हो, हमें कहो। इंशाअल्लाह मैं अगली मुलाकात में पूरी तफसील बतलाऊंगा, किस खातून से किस उम्र में कब क्यों शादी हुई, कौन कहां की थी, और उस मौजू पर मैं किताब भी मंगा लूंगा इंशाअल्लाह। हमारे बुजुर्गों की किताबें हैं इस मौजू पर। बाद लोगों ने आपकी अलग अलग बीवियों पर अलग अलग कलम चलाया है, और बाद ने 11 बीवियों पर एक साथ कलम चलाया है। मौलाना आशिक इलाही बुलंद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, मुहाजिर मदीना मुनव्वरा, उनकी किताब है इस मौजू पर उम्मातुल मोमिनीन, और बाद लोगों ने अलग अलग लिखी। इंशाअल्लाह अगले जुमे को इस पर गुफ्तगू होगी, जैसे मौका हालात रहे इंशाअल्लाह गुफ्तगू करने का मेरा इरादा है, तो मैं वो किताब मंगा लूंगा, आप लोग उस किताब को पढ़िए। यहां क्या हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है, वो एक मुकाफात अमल है, जो भोगे वो भोगेगा। सौ में सीधी एक बात, जो भोगे भोगेगा वो चलता रहेगा। हम किसी की हिमायत मुखालफत की बात नहीं करते, हम ये कहते हैं भाई अमन अमान बरकरार रहे, लेकिन गुस्ताखी करने वाला मुजरिम है उसको कैफरे किरदार तक पहुंचना चाहिए। ये मुतालबा कल भी था और आज भी था। तुमने हमको यहां कमजोर समझा होगा, आलम इस्लाम कमजोर नहीं है। अगर बाइकाट हुआ तो तुम्हारा हाल बगल वाला मुल्क था लंका, उससे बुरा होगा, तो कटोरा थमा दोगे लोगों के हाथों में। अभी भी सवेरा है अमन अमान गारत करने वालों को लगाम दी जाए, मजहबी पेशवाओं की शान में गुस्ताखी करने वालों, हमारे अकाबिर बशमूल जमतुलमा आजादी के बाद से हमारा मुतालबा पुरजोर था, कल भी और आज भी, मजहबी पेशवाओं की शान में गुस्ताखी जो करे उसको मुजरिम करार दिया जाए, उसकी सजा तय। सिर्फ हमारे पैगंबर नहीं, तमाम पैगंबर, तमाम मुकद्दस शख्सियतें, मजहबी पेशवाओं की जात में गुस्ताखी करोगे, दिल आजारी होगी, ये जुर्म है, बदतरीन जुर्म है।